अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। जो आज हमारी मिथ में बस करने वाली हूँ वो ये है, क्या एक सिंगल कप सिरप ऑल कप्स को ट्रीट कर सकता है? तो नो, इट्स नॉट राइट। हमें अपनी कप की टाइप्स देखनी है, ईदर इट इज़ अ ड्राई कप या फिर वेट कप, और उसके हिसाब से हमें अपना सिरप सेलेक्ट करना चाहिए। तो आज के बाद अगर आपसे कोई पूछे कि क्या ये सिरप मैं इस कप के लिए ले लूँ, तो डू सजेस्ट देम कि आप कंसल्ट करें कि आपकी कफ ड्राई है या वेट है, एंड देन यू कैन चूज योर सिरप। बाय।